हेलो फ्रेंड्स, मैं आंचल आप सबका स्वागत करती हूँ आपके चैनल हेल्थ मीटर में। आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में। आज की जो वीडियो है मैं आपके लिए घरेलू उपचार लेकर आई हूँ पुरानी से पुरानी खांसी का, सर्दी का, जुकाम का। आप बहुत दवाइयाँ खा चुके हैं, थक चुके हैं, लेकिन आपको आराम नहीं आ रहा, तो कीजिए ये घरेलू उपचार। ये हर वक्त बनाकर स्टोर कर रखिए इस चीज़ को। जैसे ही आपको लगे आपका गला खराब हो रहा है, खराश हो रही है, दर्द हो रहा है, तो आपको करना क्या है, बस आधा चम्मच इसे ले लीजिए और देखिए आपको कितना आराम आएगा। दोस्तों, इसे मैंने तैयार किया है बहुत ही आम चीज़ों के साथ, जो कि आपके घर पर ही आपको मिल जाएंगी। तो आइए चलते हैं और देखते हैं हमें क्या करना है। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को दबाना नहीं भूलिएगा। आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बेल बटन दबाने से मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मैंने लिया है गुड़ और अदरक का पेस्ट। अदरक का पेस्ट भी ले सकते हैं, अदरक को आप घिस भी सकते हैं। 1 कटोरी मैंने गुड़ लिया है और उतना ही मैंने अदरक लिया। अब आप एक पैन को गर्म करने के लिए रख दीजिए, गैस ऑन कीजिए और इसमें हम डालेंगे गुड़। गुड़ को हम गर्म होने देंगे। ये मैंने गुड़ ले लिया 1 कटोरी, इसमें मैंने गुड़ डाल दिया। गुड़ को अब हम गर्म होने देंगे, मेल्ट होने देंगे। आप इसको थोड़ा पीस के भी डाल सकते हैं, मैंने ऐसे ही डाल दिया है। देखिए गुड़ मेल्ट होना शुरू हो गया है। आप इसको अच्छे से मेल्ट कर लेंगे, हम इसको अच्छे से गर्म होने देंगे। देखिए बिल्कुल इसकी पेस्ट रेडी हो गई है। अब मैं इसमें अदरक डाल दूंगी जो मैंने घिसा हुआ है। सारा अदरक डाल दीजिए इसमें, आप अच्छे से मिला दीजिए और आपने इसको सिम फ्लेम पर ही पकाना है, ज़्यादा तेज़ नहीं करना, नहीं तो जल जाएगा। आप इसको अच्छे से उबलने दीजिए। अदरक और गुड़, जब हमें खांसी होती है हम अदरक और गुड़ लेते हैं। जब भी बचपन में मुझे खांसी होती थी, मेरी दादी माँ मुझे अदरक और गुड़ देती थी खाने के लिए, जिससे मुझे आराम मिलता था। तो आज मैंने उसी में थोड़ा ट्विस्ट किया है, मैंने थोड़ी सी हल्दी मिलाई है। हल्दी एंटीसेप्टिक होती है, ये भी हमारी खांसी को ठीक करने में हमारी बहुत मदद करती है। तो ये जो हम मिक्सचर तैयार कर रहे हैं, ये आप स्टोर कर सकते हैं किसी भी एयरटाइट कंटेनर में। जब भी आपको लगे आपको दर्द है, खांसी है, आप बस इसे निकालिए, आधा चम्मच लीजिए। बस आपको इसके ऊपर से 2 घंटे पानी नहीं पीना। आप ऊपर से दूध पी सकते हैं, दूध पी लीजिए, चाय पी लीजिए, लेकिन पानी नहीं पीना आपको, ये ध्यान रखिए। मिक्सचर हमारा तैयार होने वाला है। देखिए सिम पर पकाना है इसे आपको तेज फ्लेम पे नहीं पकाना, ये जल ना जाए। सिम पर इसको पकाते रहिए। अदरक, और जब आप अदरक डाल देंगे तो इसको 5 मिनट तक आपको पकाना है अच्छे से, ताकि अदरक के सारे गुण, अदरक का सारा रस गुड़ में अच्छे से मिल जाए। इसको बच्चे भी बड़े मज़े से खाते हैं, बड़े तो खाते ही खाते हैं। देखिए तैयार हो गया है। मैं इसको प्लेट में निकाल लूँगी, स्टील की प्लेट में निकाल लूँगी ताकि ये ठंडा हो जाए। आप अगर गोलियां बनाना चाहते हैं तो इसकी गोलियां भी बना सकते हैं। अगर आप इसको ऐसे भी स्टोर कर सकते हैं किसी भी डिब्बी में, एयरटाइट कंटेनर में। तो आपका मिक्सचर रेडी है, इसको आप लीजिए। आपकी खांसी देखेंगे आप दिनों में ही ठीक हो जाएगी। एक ही बार खाने में आपको आराम मिलेगा। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो काम की लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल बटन को दबाना नहीं भूलिएगा। ये दोनों चीज़ें बिल्कुल फ्री है, आपका कोई पैसा नहीं लगेगा। तो मैं फिर मिलूंगी एक नई हेल्दी टिप के साथ। अलविदा दोस्तों।